दोस्तों जब भी मैं महंगे महंगे गेमिंग लैपटॉप का रिव्यू अपने चैनल पे करता हूं तो एक कमेंट बार बार मुझसे पूछा जाता है कि सर कोई ऐसा लैपटॉप बताओ जो हम यूट्यूब पर परचेज कर सके, बजट में हो, अच्छा हो, यूट्यूब की वीडियो काफी अच्छे से एडिट करता हो और कभी कभी मन करे तो हम गेमिंग भी काफी अच्छी कर सके। तो मेरे पास है ये Asus VivoBook 14। ये अभी लॉन्च हुआ है, ज्यादा दिन पुराना लैपटॉप नहीं है और इसका जो मॉडल नंबर है ये है X412F। पिछले 2 वीक से मैं इसे यूज कर रहा हूं और यूज करने के बाद मुझे लगा कि ये एक बजट लैपटॉप है। इसकी जो शुरुआती कीमत है वो 33,990 से शुरू हो जाती है और फिर आगे अलग अलग वेरिएंट के हिसाब से बढ़ती जाती है। इस लैपटॉप से आप काफी अच्छी वीडियो एडिट कर सकते हैं, गेमिंग भी कर सकते हैं। मैं इस लैपटॉप का आज की वीडियो में कंप्लीट रिव्यू करूंगा और बताऊंगा कि बॉक्स कंटेंट इसके साथ क्या क्या आपको मिलता है। तो चलिए कुछ नया देख लेते हैं। तो दोस्तों ये है Asus VivoBook 14 X412F का बॉक्स और इसके बैक साइड में यहाँ पे कुछ स्पेसिफिकेशन इसके बारे में लिखी गई है। इसमें बताया गया है कि इसमें 14 इंच का फुल HD LCD आपको मिलेगा। इसमें ग्राफिक कार्ड आपको 2 GB का मिलेगा। इसके अलावा इसमें जो हार्ड डिस्क नहीं है, इसमें आपको मिलेगा हार्ड डिस्क लगाने का पोर्ट आपको मिल जाएगा, लेकिन आप एक्सटर्नल हार्ड डिस्क भी यूज कर सकते हैं। फिलहाल इसके अंदर 512 GB की SSD आपको मिल जाएगी। रैम इसमें 8 GB की ऑन बोर्ड मिल जाएगी। इसमें 4+4 GB की ऑन बोर्ड रैम है, टोटल 8 GB की इसमें रैम है। और इसके अलावा बाकी चीजें तो बॉक्स को ओपन करने के बाद ही हम देखेंगे कि इसमें और क्या क्या मिलता है। तो बॉक्स को मैं ओपन कर लेता हूं। बॉक्स यहाँ पे मैंने ओपन तो पहले ही कर लिया है, मैं 15 दिन से यूज कर रहा हूं। तो सबसे पहले तो हमें मिल जाता है ये लैपटॉप का जो साइज है वो तो 14 इंच है, लेकिन ये बहुत ही स्लिम, ट्रिम और थिन है। मेरे पास ये सिल्वर कलर का है, जो कंपनी ने मुझे सिल्वर कलर का एक रिव्यू यूनिट भेजा है और भी कलर में आता है। आप जब इसको परचेज करेंगे तो आप देखेंगे इसके अंदर काफी सारे कलर और भी आपको मिल जाएंगे। बैक में आप देखिए, बैक साइड में कुछ इस तरह का ये नजर आता है और इसके बारे में भी हम बात करेंगे। पहले हम बाकी जो है बॉक्स कंटेंट देख लेते हैं। तो मैं लैपटॉप को रख देता हूं अभी साइड में और इसमें और मिलती है हमें कुछ पेपर वर्क। ये है क्विक स्टार्ट गाइड। इसके अलावा एक और छोटी सी बुक मिलती है जो कि है यूजर गाइड। तो इनको भी मैं अभी साइड में रख देता हूं। साइड में यहाँ पे हमको मिलता है एक पावर केबल और ये चार्जर। एक चीज मैं बता दूं, Asus का ये जो चार्जर है ये बहुत ही छोटा सा है। आप देख लीजिए मेरी हथेली में आ रहा है आधे में। बाकी जो गेमिंग लैपटॉप तक मैंने रिव्यू किए उनके चार्जर काफी बड़े हुआ करते थे। चार्जर की अगर हम बात करें तो चार्जर में मैं आपको बता दूं कि ये जो 19 वोल्ट का चार्जर है, ये AC अडाप्टर है। ओके, इसके अलावा इसमें कुछ भी हमें बॉक्स में नहीं मिलता है। बॉक्स हमारा खाली हो गया है। तो चलिए बॉक्स को मैं रख देता हूं साइड में और करते हैं लैपटॉप की बात। दोस्तों ये है Asus VivoBook 14 X412F लैपटॉप। सिल्वर कलर में मेरे पास रिव्यू यूनिट कंपनी ने भेजा है, बाकी और भी कलर में ये अवेलेबल है। सबसे अच्छी बात इस लैपटॉप की मुझे जो लगी, मैं यहाँ पे 2 वीक से इसे यूज कर रहा हूं। ये लैपटॉप काफी थिन है, काफी लाइट है, आप इसे ट्रैवल में इजीली कैरी कर सकते हैं। और सबसे बड़ी बात है कि हम जब यूट्यूबर हैं या फिर ब्लॉगिंग करते हैं तो हमें बार बार ट्रैवल करना पड़ता है। वहां पे ये काफी अच्छा होता है कि हम इसे इजीली बैग में कैरी करें। कहीं भी ट्रैवल में, होटल में हम इससे इजीली यूज कर सकते हैं, इजीली कैरी कर सकते हैं, एडिट कर सकते हैं वीडियो काफी अच्छे से और हम अपना यूट्यूब चैनल काफी अच्छे से चला सकते हैं। इसके बाद मैं आपको बता दूं पीछे से कैसा नजर आता है। तो आप पीछे यहाँ पे देख लीजिए, पीछे यहाँ पे कुछ ग्रिप दी गई है रबड़ की। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे कुछ छोटी छोटी है और यहाँ ऊपर की तरफ पूरी लंबी है ताकि ये स्किड ना हो। विंडो 10 इसमें ओरिजिनल आपको मिलता है। इसके अलावा यहाँ पे स्पीकर्स आपको मिल जाते हैं, सोनिक मास्टर के इसमें स्पीकर आपको मिलेंगे। पीछे इसमें एग्जॉस्ट सिस्टम दिया गया है। एक चीज मैं आपको बता दूं, इसके जो हाइंस है ये थोड़े ऊंचे हैं ताकि जब लैपटॉप हम ओपन करेंगे तो इसका जो एग्जॉस्ट सिस्टम है वो काफी अच्छे से काम करेगा, क्योंकि थोड़ा सा जो इसका बेस होगा उससे थोड़ा सा ऊपर उठ जाएगा तो ये हीट की भी प्रॉब्लम क्रिएट नहीं करेगा। राइट साइड में कनेक्टिविटी की बात करें तो यहाँ पे आपको मिल जाता है एक USB पोर्ट, इसके अलावा कुछ नोटिफिकेशन लाइट और यहाँ पे आप अपना माइक्रो SD कार्ड यूज कर सकते हैं। लेफ्ट साइड की कनेक्टिविटी की बात करें तो सबसे पहले आपको चार्जिंग पॉइंट मिलेगा, उसके बाद HDMI पोर्ट मिलेगा, उसके बाद एक USB पोर्ट मिलेगा। टाइप C का सपोर्ट भी आपको मिल जाएगा और यहाँ पर आपको ऑडियो कॉम्बो जैक भी देखने को मिलेगा। दोस्तों सबसे पहले जब हम लैपटॉप को ओपन करते हैं तो आप यहाँ पे थोड़ा सा नजर रखिए। ये जो हाइंस है ये मैंने कहा था कि थोड़े से उठे हुए हैं, तो ये देखिए लैपटॉप यहाँ पे ऊपर उठ जाता है। अब जब यहाँ पे थोड़ा सा बेस से ऊपर उठता है तो इससे एक तो इसका एग्जॉस्ट सिस्टम अच्छे से काम करता है, हीट नहीं होता, एयर फ्लो इसमें अच्छे से हो जाता है। दूसरी बात यह है कि जब इसमें टाइप करेंगे तो टाइप करने में हमको काफी अच्छी, मतलब एक तरीके से लैपटॉप सेट हो जाता है और अच्छे से हम टाइप कर सकते हैं। दोस्तों लैपटॉप हमने यहाँ पे ओपन कर लिया है। अब यहाँ पर लैपटॉप जब हम ओपन करते हैं सबसे पहले जो हमारी नजर जाती है वो जाती है इसकी डिस्प्ले पर। तो आप देखिए इसकी जो डिस्प्ले है नैनो एज डिस्प्ले है
और इतने पतले एज होने के बावजूद भी यहाँ पे आपको वेब कैम भी मिल जाता है छोटा सा, यानी आप अच्छे से वीडियो चैट वगैरह भी इस पे कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे Asus VivoBook की ब्रांडिंग आपको मिल जाती है। बटन की अगर बात करें तो बटनों के बीच में स्पेस है जो कि आपको टाइप करने में काफी ज्यादा सहायता प्रदान करते हैं। इसके अलावा बटन काफी सॉफ्ट है, अगर हम टाइप करते हैं तो इजीली टाइप कर सकते हैं क्योंकि एक तो बटन सॉफ्ट है, बीच में स्पेस है, दूसरा मैंने बताया हाई इंच की वजह से थोड़ा सा ये सेट हो जाता है, ये हिस्सा जो है उठ जाता है, तो एक अच्छे टाइपन के लिए ये काफी ज्यादा बढ़िया है। स्पीकर की बात करें, यहाँ पे आप देखिए सोनिक मास्टर के स्पीकर है जो इसमें बताया गया है। एक यहाँ पे और मैं आपको बता देता हूं कि इसमें आपको, जैसे मैंने बताया कि ये जो इसका टच पैड है, टच पैड के साथ साथ यहाँ पे आपको सिक्योरिटी के लिए फिंगरप्रिंट का भी ऑप्शन मिल जाता है कि फिंगरप्रिंट स्कैनर भी आपको मिल जाता है जिससे कि आपका लैपटॉप सिक्योर रहे। तो हम इसको बूटअप कर लेते हैं। तो बूटअप ये जो है जल्दी हो जाएगा, हो जाएगा क्योंकि इसमें SSD लगी हुई है। कीमतों की बात करें तो 33,990 रुपए से ये शुरुआत हो जाती है इसकी। i3, ये i5 है, इसके बाद i7, अलग अलग जैसे वेरिएंट आप चूज करेंगे इसकी कीमत फिर बढ़ती चली जाएगी। तो बूटअप ये देखिए फटाक से हो गया है और ये मैं इसके जो है पासवर्ड डाल लेता हूं जो कि मैंने अभी रैंडमली ऐसे लगा दिए थे जब मैं यूज कर रहा था। तो ये देखिए पासवर्ड डाल दिए और यहाँ पे मैं एंटर कर देता हूं। तो देखिए सबसे पहले बात करेंगे कि इसकी जो डिस्प्ले है, ये तो मैंने आपको बता दिया काफी नैनो एज है। अब बात करेंगे डिस्प्ले में जो व्यू एंगल है वो किस तरीके से है। तो सामने से देखने पे काफी अच्छे नजर आते हैं, लेकिन अगर हम थोड़ा सा साइड से देखते हैं तो ये व्हाइटनेस हो जाती है। तो ये मेरे को थोड़ा सा एक प्रॉब्लम लगा कि इसमें व्यू एंगल और अच्छे हो सकते थे, लेकिन बाकी सामने से देखने पर ये काफी अच्छे नजर आते हैं। इसके बाद बात करें इसके कुछ स्पेसिफिकेशन की, तो हम इसका प्रॉपर्टीज जो है यहाँ पे ओपन करने की कोशिश करते हैं। और मैं आपको बता दूं इसमें जो ग्राफिक कार्ड है वो मैं आपको बता ही चुका हूं। इसमें अभी तो 2 GB का ग्राफिक कार्ड है, बाकी आपको अलग अलग वेरिएंट में अलग अलग ऑप्शन मिल जाएंगे, उसके हिसाब से जो कीमतें हैं वो वेरी करती रहेगी। मेरे पास जो ये लैपटॉप है ये है, आप देख लीजिए i5 8265, यानी कि 8 जनरेशन का i5 लैपटॉप है। 8 GB की इसमें रैम है जैसा कि मैंने आपको बताया। और इसके अलावा इसमें जो SSD की बात मैंने आपको बताई थी वो भी मैं आपको दिखा देता हूं कि इसमें जो SSD मिलती है वो आपको 512 GB की मिलती है। मैंने इस कंप्यूटर को 15 दिन काफी यूज किया, मैंने गेमिंग की, गेमिंग भी ठीक ठाक हो रही थी, इसमें कोई दिक्कत इसमें मुझे नहीं आई, एडिटिंग काफी अच्छी हो रही थी, तो मुझे यूट्यूबर के लिए काफी अच्छा ये लैपटॉप लगा। हाँ, इसमें 2 मुझे प्रॉब्लम लगी कि थोड़ा जो इसका साइज है उसके हिसाब से थोड़ा सा वेट इसका ज्यादा है। हालांकि 1.5 किलो के आसपास इसका वेट है, लेकिन साइज के हिसाब से और कम वेट हो सकता था। ये एक माइनर छोटी सी मेरे को प्रॉब्लम लगी। और एक उसका जो डिस्प्ले, उसके व्यू जो एंगल है वो साइड से जैसे मैंने दिखाया कि व्हाइट हो जाते हैं, वो थोड़ा और अच्छे हो सकते थे। बाकी इस लैपटॉप में डेली यूज के लिए, एडिटिंग वगैरह के लिए, यूट्यूबर्स के लिए कोई प्रॉब्लम नहीं है, काफी अच्छे है, अपने बजट के हिसाब से, अपने साइज के हिसाब से काफी अच्छा ये लैपटॉप है। तो आप इसे जो है बाय कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो दोस्तों ये था Asus VivoBook 14X 412F का रिव्यू और बॉक्स कंटेंट के बारे में मैंने आपको बताया। बजट में ये लैपटॉप है, काफी अच्छा है। बाइंग लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, अगर आप परचेज करना चाहें तो आप वहां से परचेज कर सकते हैं। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिए, चैनल पे पहली बार आए सब्सक्राइब कर दीजिए, नोटिफिकेशन बेल को दबा दीजिए ताकि नई नई वीडियो आपको समय समय पर मिलती रहे और कोई भी नई अपडेट आपसे मिस ना हो। मैं योगेंद्र आपसे फिर मुलाकात करूंगा एक नई वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।